ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين ایمان اور اسلام کی بحث ایمان کیا ہے اسلام کیا ہے مومن کون ہے مسلم کون ہے یہ بڑی علمی بحث ہے اس میں بعض مغالطے بھی ہیں اور ثواب کی راہ بھی موجود ہے ایک واقعہ ہوتا ہے کہ ایک خاص قبیلہ جنگ کیے بغیر سرنڈر کر دیتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنگ کے بغیر وہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں مسلمان ہو جاتے ہیں اس لیے کہ دوسری کوئی صورت موجود نہیں ہوا یا کٹ جاتے مسلمان ہو جاتے بعد میں کبھی ایسا ہوا کہ مال غنیمت جب تقسیم کیا گیا تو ان میں سے کسی نے یہ احسان جتلایا کہ جی باقی قومیں تو تم سے لڑ کے مسلمان ہوئی ہیں تمہارا نقصان کیا انہوں نے ٹھیک ٹھاک تمہارے بندے جو ہے وہ انہوں نے شہید کیے ہیں اور ہم لوگ تو بغیر لڑے بھیڑے جو ہے وہ مسلمان ہو گئے ہم نے تمہیں کوئی نقصان جانی مالی نہیں پہنچایا تو تمہیں ہمارا زیادہ ریگارڈ کرنا چاہیے اس چیز کا کہ ہم نے بغیر لڑے اسلام کو قبول کر لیا یہ ایک واقعہ ہے ایک خاص قبیلے سے تعلق رکھتا ہے اور اس کو اس خاص قبیلے سے متعلق ہی سمجھنا چاہیے اس میں ایسی بات نہیں ہے کہ یہ لفظ اسلام یا مسلم پہلی بار استعمال ہو رہا تھا اور اس آیت میں یا اس واقعے کے نتیجے میں نازل ہونے والے قرآن کے اندر مسلم یا اسلام کی تعریف متعین کی جا رہی ہے اس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ متعین ہو رہی تھی لہذا اس کو یوں سمجھا جائے کہ اس آیت میں اسلام اور مسلم کا سٹیٹس جو ہے وہ متعین کیا ہے ہم جب تنظیم میں تھے تو منتخب جو منتخب مطالعہ قرآن کا نصاب تھا اس میں یہ سورہ حجرات موجود تھی اور اس کا ہم درس بھی دیتے رہے اس میں جو نقطہ نظر ہم نے اپنایا اور جس بات پہ ہم نے زور دیا وہ سیم وہی نقطہ نظر تھا جو شیعہ حضرات کا مسلمانوں کے بارے میں وہ ہمیں مسلمان ان معنوں میں سمجھتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں ایمان کوئی نہیں ہے بظاہر ہم اسلام کے سارے احکامات بجا لاتے ہیں اپنے آپ کو وہ مومن کہتے ہیں اللہ پاک معاف فرمائے جب آدمی کسی شخص سے یا کسی جماعت سے یا کسی نظریے سے محبت کرتا تو بہت ساری چیزیں اس میں جو ہے وہ
हुब्बो का ले शही युमी का वसुम किसी चीज़ की मोहब्बतों में अंदर बहरा कर देती है, उस तरह की कैफियत होती है। तो उसमें हमने भी इस बात पर बड़ा जोर दिया, लेकिन हमने मौकफ का जायजा लिया कि ये अहले सुन्नत का अकीदा नहीं है, ये तो शियों का अकीदा है। वो हमें मुसलमान कहते हैं, अपने आप को मोमिन कहते हैं। मुसलमान हमें वो सूरह हुजरात वाला कहते हैं, और यही गलती हम कर रहे थे। असल मसला यह है कि सिर्फ एक आयत को पकड़कर कुरान की तफसीर नहीं होती, कुरान के उससे मुतालिक सारी आयत, इसी तरह एक हदीस को पकड़कर फिका मुतायन नहीं होती कि एक हदीस आपको मिल गई है तो इसका मतलब यह है कि यह अब सुन्नत तरीका। उस वाक्य से मुतालिक, उस सुन्नत से मुतालिक, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फेर से मुतालिक जितनी अहादीस होंगी वो सारी इकट्ठी की जाएंगी और उनकी तत्बीक की जाएगी, उनके अंदर गुंजाइश निकाली जाएगी, और उसके बाद फिर कवि और अकवा, फिर यह कि वो हदीस किस किस्म के रावियों से आई है, जो फुकहा सहाबा हैं उनकी हदीस को तरजीह दी जाएगी, ये देखा जाएगा वो हदीस कुरान से तो नहीं टकराती है, दूसरी सही हदीस से तो नहीं। ये तो पूरा प्रोसेस है। और आमतौर पर हमारे यहां यह कहा जाता है कि अहले हदीस का मतलब है कि जिसको सिर्फ एक हदीस, नमाज के बारे में एक हदीस याद है, फातिहा के बारे में बस एक हदीस याद है, रफा इदाय के बारे में बस एक हदीस है, और ये उनका जो है वो मसलक है, उनका अकीदा बन गई। बाकी हदीस जो है वो उनके नजदीक अहमियत ही को नहीं रखती, जो उनके मौकफ की तायद करती है वो हदीस सही हदीस है, चाहे वो तिर्मिज़ी में हो, दूसरों की बुखारी में भी हो, तो वो कभी नहीं। ये तरीकेकार ना अहदीस को समझने में सही है, ना कुरान को समझने में सही है। अहादीस में भी उस अमल को देखा जाएगा जो आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस पर मुवाकबत रही, तसलसल रहा, हुजूर ने ज्यादातर वो काम किए। देखिए बुखारी से साबित है कि आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब किए, बुखारी से यह साबित है कि आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किबले की तरफ मुंह करके पेशाब किया, लेकिन यह सुन्नत नहीं। दोनों वाकयात जवाब साबित कर रहे हैं कि एक खास किस्म की सिचुएशन में आपको इसकी इजाजत है। देखिए जो एक्सेप्शंस मिलेंगी वो भी कानून बनाने वाले तय करते हैं कि अगर ये हालात होंगे तो फिर ये चीज फलां क्लास जो है वो एक्टिव हो जाएगी। ये मुमकिन नहीं है कि कानून तो अल्लाह और रसूल बनाए और एक्सेप्शंस जो है वो हम लोग होटलों में बैठ के तय करें, क्योंकि मजबूरी थी लादा हमने ऐसे किया। मजबूरी की हालत के बारे में जो कानून होगा वो भी अल्लाह और रसूल बनाए। मजबूरी है नमाज कसर कर दी गई, मजबूरी है पानी नहीं है तयम्मम कर दो तुम, मजबूरी है खड़े होकर नहीं पढ़ सकते बैठ के पढ़ लो तुम, तो ये सारी चीजें शरीयत तय करती है और उससे मुतल्लिक तमाम अहादीस और कुरान की आयात इकट्ठी की जाएंगी और उन पे बहस करने वाले लोग मुतल्लिका लोग होंगे। ये नहीं होगा कि बात को हो रही है कुरान और हदीस की तो जो उसके माहरीन है जिसकी जिंदगियां उसमें लगी हैं वो इस पे बहस करेंगे, जिनके सामने पूरा जखीरा मौजूद है और उस जखीरे को इस्तेमाल करते करते जिनके अंदर तजर्बा और स्किल पैदा हो चुकी है। यह नहीं हो सकता कि एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जिसने दर से कुरान देना शुरू कर दिया स्टडी सर्कल के अंदर वो अब किसी मुफ्ती का मुकाबला करे और कहेंगे कि चूंकि मैं भी तर्जमे से कुरान पढ़ लेता हूं लिहाजा मैं भी अब जो बात कहूंगा वो सही हो। दरसे कुरान के जरिए आप अकीदे का दर्स दे सकते हैं, आप आखिरत की आयात जन्नत दोजख अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, लेकिन कानून साजी आप नहीं कर सकते। हमारे यही गलती होती है। डॉक्टर जाकिर नायक
अकीदे का आदमी है, वो वैदों से भी अकीदा साबित करता है, वो बाइबल से भी अकीदा साबित करता है, वो कुरान से भी साबित करता है, वो हदीस से भी साबित करता है, लेकिन उसकी फील्ड सिर्फ अकीदा है। वो हिंदुओं का हो उस पर भी वार करता है, ईसाइयों का उस पर भी वार करता है, मुसलमानों के अंदर कहीं से शिर्क आया उस पर भी वार करता है, उसकी फील्ड अकीदा है, इफ्ता नहीं है। जब भी वो इफ्ता पे बोले फतवा दिया गलत दिया, और यही कंट्रोवर्शियल शय बन जाएंगे वो, और उनकी मेहनत जाया हो जाएगी। जब तक वो अपनी हुदूद के अंदर रहेंगे, मोस्ट वेलकम, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अपनी फील्ड के अंदर खेले हो। वो दिफा कर रहे हैं तो दिफा में है, हमले के लिए कोई और, हमले वालों में तो हमला करें, दिफा वालों में कोई और, ये उनकी फील्ड नहीं है। फतवा, फतवा ऐसा शख्स जिसको 50 साल कुरान और हदीस पढ़ाते हुए भी गुजर जाए तो भी मुफ्ती नहीं वो हो सकता, आलिम हो सकता। मुफ्ती होना इतनी मुश्किल बात है, इफ्ता का अखज करना इतनी मुश्किल बात है कि आपको उसका अंदाजा नहीं हो सकता। इमाम इब्ने तैमिया ने किताब लिखी है एलाम अल मुवक्किन वका तौकी, एलाम अल मुवक्किन तौकी करने वालों की इंफॉर्मेशन के लिए, अन रब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन की तरफ से दस्तखत करने वालों के इल्म के लिए। कितनी बड़ी बात है फतवा देना, अल्लाह की तरफ से दस्तखत करना है कि ये मेरा कर्म, कितनी बड़ी बात है, मामूली चीज है ये कह देना कि अल्लाह का ये हुक्म है। वला तसिफु लिमा वला तकूलु लिमा तसिफु अलसिनतुकुम अलकज़ब हाज़ा हलालुन व हाज़ा हरामुन लितफ्तरू अलल्लाह अलकज़ब, अपने मुंह से झूठ मत बांध दिया करो कि ये हलाल है और ये हराम है, अल्लाह पर झूठ बोलते हो, जायज नाजायज के अल्फाज कहे जा सकते हैं, हलाल और हराम वही चीज हलाल होगी जिसको अल्लाह ने कहा है और उसके रसूल ने कहा है, हराम वही होगी जो अल्लाह और रसूल ने कहा। तो उसके लिए बाकायदा, जैसे हमारे यहां पोस्ट ग्रेजुएट जो तालीम होती है और जो एग्जाम्स होते हैं उसमें बड़ी मुश्किल ये होती है कि आपको एक सवाल है और उसके चार जवाब हैं, जवाब वो साथ देते हैं, सवाल के बाद वो जवाब देते हैं, ये चार जवाब है, चारों सही। अब आपको इन चारों सही जवाबों में से सही कर चुनना है, बताइए सबसे मुश्किल, जिसको भी आप पढ़ते हैं पता लगता है यही सही है। गलत से सही को अखज करना ज्यादा आसान है क्योंकि दोनों के अंदर तमीज है, फर्क है, पता चल, लेकिन सही में से सही तर चुनना यह काम है मुहद्दिसीन और फुकहा का, सही अहदीसों में से सही तर को चुनना, जो मुसलसल अमल में आ रही है उनको चुनना, फिर हालात के साथ उनको जर्ब देना। तो मैं अर्ज कर रहा था कि सूरह अल हुजरात में एक कबीले के एक कौल का जवाब दिया गया है, उन्होंने कहा कि जनाब हम बगैर लड़े बड़े मुसलमान हो गए, मोमिन हो गए, लिहाजा हमारे तुम्हारा ऊपर एहसान है तो हमें थोड़ा ज्यादा दिया करो, हमने तुम्हारा कोई नुकसान नहीं किया। उस पर अल्लाह पाक ने फरमाया कालतिल अराब आमन्ना, अराब कहते हैं पेंडुओं को, अराबी, एक अराबी आया, बदू आया, आप उसको लफ्ज कहते हैं, बदू बना है सहरा से, जंगल से, वीराने से, वजा अबिकुम मिनल बदवी, यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वाले साहब को कह रहे हैं, अल्लाह पाक के एहसानात जितला रहे हैं कि अल्लाह पाक आपको सहरा से एक तमद्दुन याफ्ता मुल्क के अंदर लेकर आए, वजा अबिकुम मिनल बदवी,
बदू हो गया सहरा नशीन, एराबी हो गया पेंडू। लफ्ज यह बता रहा है कि वो कहने वाले कोई फुकहा नहीं थे जो इस्लाम की तारीफ मुतय्यन कर रहे थे और अल्लाह पाक ने मुदाखलत करके उसको सेट कर दिया कि मुस्लिम उसको कहते हैं कि जिसकी जुबान पर ईमान हो दिल में ईमान ना हो। ये शियों का अकीदा है। इन ईमानों में वो हम सबको मुसलमान कहते हैं, इनके दिलों में ईमान को नहीं, मुंह से जाहिर करते हैं, अपने आप को मोमिन कहते हैं, मुसलमान नहीं कहते। अब जब हम इसी पे दर्स देते रहे जब तंजीम इस्लामी में थे और इसी चीज को एम्फेसाइज करते रहे, एक वाक्य को पकड़ के हमने इस्लाम की तारीफ मुतय्यन कर दी कि मुस्लिम इसको कहते हैं, बाकी पूरा कुरान नजरों से ओझे हो। देखिए सूरह बकरा, अबुल अंबिया खलीलुल्लाह, आठ पैगंबर छोड़कर सारे पैगंबरों की औलाद में थे। वो बैतुल्ला की तामीर फरमा रहे हैं, वो मैसक बने हुए हैं जो मजदूर है साथ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, ज़बीहुल्लाह जद्दे अमजद हमारे नबी नबी आखुज़्ज़मा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, दोनों दुआ मांग रहे हैं, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका, अल्लाह पाक हम दोनों को अपना मुसलमान बना। तो इस मुसलमान का क्या हुआ कि जिसकी जुबान पर ईमान हो दिल में ना हो, सिर्फ हमें ना बना, वा मिन ज़ुर्रियतना उम्मतन मुस्लिमतन लक, और हमारी जुर्रियत में से दोनों की जुर्रियत में से, इब्राहिम और इसहाक की जुर्रियत में से नहीं, वह मिन जुर्रियत ना इब्राहिम और इस्माइल की जुर्रियत में से, और इब्राहिम और इस्माइल के बाद सिर्फ हुजूर मुसलमान जो है वो नबी आए, सिर्फ हुजूर नबी आए। लिहाजा आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का निक नैम मुसलमान, हकीकी नाम मुसलमान है। बाकियों के इस्लाम का जब जिक्र किया जाएगा तो उनके अमल का जिक्र किया जाएगा, जब उन्होंने सरे तस्लीम खम कर दिया उन मानों में हम उनको मुसलमान कहेंगे, जिस तरह सूरज मुसलमान है, चांद मुसलमान है, लेकिन उनका इस्लाम बोल कर नहीं करके अमल की वजह से उसको हम जब उसका तजिया करेंगे तो मुसलमान साबित होंगे। इसी को फरमाएगा अफा गैर दीन इल्लाह यबगूना वलहु अस्लम मन फिस समावात व मन फिल अर्ज, ये अल्लाह के दीन के अलावा कोई और दीन ढूंढ रहे हैं, हालांकि उसी के सामने सरे तस्लीम खम किया हुआ है, उसी के मुसलमान हुए हुए आसमान वाले सारे भी, जो भी आसमानों में जो भी जमीन हुई उन मानों में। बाकी उम्मतों को जब हम मुसलमान कहेंगे तो अमल की बनिस्बत से कहेंगे, जब हम अपना जिक्र करेंगे तो हमारा नाम सरकारी नाम मुसलमान है, अमल की वजह से नहीं कहेंगे। इसी तरह जिसका नाम होता है असली नाम होता है, जरूरी नहीं कि उसके अंदर वो सिफ्त भी पाई जाए। मसलन एक शख्स काला स्याह है और मां बाप उसका नाम रख दिया चन्न पीर, तो अब वो चन्न है, काला स्याह चन्न है, लेकिन उसका नाम चन्न है, सिर्फ की वजह से नहीं, काला स्याह है, मां ने नाम रख दिया गुलाब खान, काला काम सोने का करता है, शेयर्स का करता है, मां बाप ने नाम रख दिया ब्लैक स्मिथ, तो अब वो लोहार नहीं है, उसका नाम ब्लैक स्मिथ, चाहे लोहारी करे या ना करे। बात समझ लगी कि नहीं लगी? कि जिसका नाम होता है वो नाम नाम होता है, करते उसमें वो सिर्फ ना पाई जाए। एक शख्स है फकीर है बेचारा, 450 पे काम कर रहा है, मां बाप ने नाम रख दिया बादशाह खान, अगरचे वो बादशाह नहीं है लेकिन पासपोर्ट पे भी बादशाह खान लिखा हुआ है, लाइसेंस पे भी बादशाह खान लिखा हुआ है, शिनाख्ती कार्ड पे भी बादशाह खान लिखा, किसी को कोई एतराज नहीं, चूंकि सबको पता है कि नाम के लिए ये जरूरी नहीं कि वो सिर्फ भी लिख पाएगा।
लेकिन दूसरे को हम किंग कहते हैं उसके सिफ्ट की वजह से, उसका नाम कोई और होता है लेकिन हम उसको किंग कहते हैं। तो इस उम्मत का नाम उम्मते मुस्लिमा, दोनों बाप बेटे ने बैतुल्ला बनाते हुए दुआ मांगी थी, अल्लाह पाक ने जब ये उम्मत बपा कर दी तो फरमाया तुम्हारा पता है नाम क्या है, फरमाया तुम्हारा बहसियत उम्मत नाम मुस्लिम है, ये तुम्हारा नाम तुम्हारे अब्बा इब्राहिम ने रखा था। कुरान कहता है सूरह हज, मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, तुम अपने बाप इब्राहिम की मिल्लत हो, उसके तरीके पर हो। हुआ सम्माकुम, उसने तुम्हारा नाम रखा था। हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्लो, बैतुल्लाह की तामीर करते हुए पहले तुम्हारा नाम रख के दुआ मांगी थी। वफी हाजा, और इस कुरान में भी तुम्हारा नाम मुसलमान रखा गया। ये हमारा कॉपीराइट है, इसलिए हम कादियानियों को अपने आप को मुसलमान नहीं कहने देते। ये उन लोगों का नाम है, कॉपीराइट है, जो सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं, जो एक नया नबी लेकर आए हैं और कहते हैं कि उस पर भी ईमान लाने वाला मुसलमान है, और जो उस पर ईमान नहीं लाता वो मुसलमान नहीं है। जो मूसा को माने ईसा को ना माने वो काफिर, जो ईसा को माने मोहम्मद को ना माने वो काफिर, जो मोहम्मद को माने गुलाम अहमद को ना माने वो काफिर। हम उन्हें ये कहते हैं कि तुम अपना नाम बिज्जू रख लो, लूमड़ रख लो, बगौड़े रख लो, कोई भी रख लो, मुसलमान तुम नहीं हो सकते। मुसलमानी खत्म हो गई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर। हमें कहीं नहीं कहा गया कि इस नबी के बाद आने वाले नबी पर भी तुम ईमान लाओगे तो मुसलमान रहोगे, वरना मुसलमानी तुम्हारी मनसूख हो जाएगी। मुसलमानी कहां तक रहेगी? इस्माइल की नस्ल तक। तुम तो चंगेज खान की औलाद हो, ये मुगल था ना, तुम इस्माइल की औलाद में कहां से घुसे हो? बड़ी कोशिश करके एक सैदानी के साथ उसने शादी करने की कोशिश की ताकि इस आयत से बचने की कोशिश करे, लेकिन उससे शादी करके उसका बेटा थोड़ी बच गया, और शौर ही हुआ ना, उल्टी उसकी नस्ल खराब कर दिया उसने। अब उस औरत से आगे पैदा होने वाले सैयद नहीं होंगे, वो चंगेज खान की औलाद होंगे। शौर कोई बेटा थोड़ी हो जाता है कि उसका खानदान इधर आ जाएगा, शहीदों में आ जाएगा। तो वजालना मुस्लिम नहीं, इलाका का मतलब क्या है? हम दोनों को मुसलमान बना और हमारी उम्मत से उम्मीद मिन जुर्रियत ना उम्मत मुस्लिम, और हमारी जुर्रियत में से हमारी औलाद में से एक उम्मत मुस्लिम। फरमाया फइन अस्लमू फकद इहतदौ, अगर ये लोग इस्लाम ले आए मुसलमान हो जाए तो हदायत पा गए। ये नहीं फरमाया फइन आमनू, फरमाया फइन अस्लमू। आगे जाकर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, ईमान उनका तस्लीम किया जा रहा है, ईमान तस्लीम किया जा रहा है। इसलिए अल्लाह पाक कह रहा है ना अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जैसा कि अल्लाह के तकवे का हक है। हमारी चीज से डरते हैं, कहा उस चीज से उतना ही डरना चाहिए जितना उस चीज का हक है। इल्ला अंतत्तकू मिन्हु तुका, अगर तुम किसी से डरते हो तो बचने के लिए तुम कोई भी मौकफ अपना सकते हो, लेकिन सीना नहीं खोलना उसके लिए, दिल में उसको दाखिल नहीं होने देना। इसीलिए वो तकिया करते हैं। तकिया का मतलब यह होगा कि क्योंकि मुसलमान अक्सरियत में है लिहाजा इनसे बचने के लिए हम कुछ ऐसे अकायद जाहिर कर देते हैं जो हमारे हकीकतन नहीं है, लिहाजा वो तकिया करते हैं, उसको तकिया कहते हैं। इल्ला अन तत्तकू मिन्हु तुका, यहां से वो लिखते हैं।
फरमाया इत्तकुल्लाह सबसे असबे, पुलिस वालों से भी डरो, हम डर के अपने आप को लाइन में रखते हैं, कैमरे से भी हमें डर लगता है इसलिए स्पीड फौरन 100 पे आ जाती है 150 से, बीवी से भी हम डरते हैं इसीलिए गाड़ी करता है, बहुत सारे लोगों से डरते हैं हम। ये डरना कोई मना करने वाली बात, कोई अच्छी कोई बुरी बात नहीं है कि नहीं मत डरो, डरो, लेकिन जिस चीज का जितना हक है उतना डरो, उस्ताद से भी डरो। अल्लाह पाक का जितना डर है वो सब पे गालिब होना चाहिए। अगर तुम्हारे सामने ऑप्शन आ गया है कि मैं इसका हुक्म तोड़ूं या उसका हुक्म तोड़ूं, तो अब दो डर तुम्हारे सामने आ गए हैं, मैं इसका हुक्म तोड़ूंगा तो मेरे साथ ये होगा, अल्लाह का तोड़ूंगा तो ये होगा। उस वक्त ये देखा जाएगा कि गालिब डर किसका है। अगर तुम बंदे से डर गए, अल्लाह का हुक्म तोड़ दिया, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुमने अल्लाह को छोटा कर दिया, उस बंदे को बड़ा कर दिया और रब्बा का फकब्बिर को तोड़ दिया। इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालों अल्लाह का तकवा अख्तियार करो जैसा कि उसके तकवे का हक है, वला तमूतुन्ना और मत मरना तुम, इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मगर यह कि तुम हालत इस्लाम में, मुस्लिम की हालत है ईमान वालों, मुस्लिम की हालत में मरना है। तो यह कहा जा रहा है कि ईमान वालों अल्लाह का तकवा अख्तियार करो और मुनाफिक पर जान दे देना, मरते वक्त ईमान तुम्हारे दिल में नहीं होना चाहिए, जुबान पर होना चाहिए। मुस्लिम का मतलब ये, अगर इस्लाम का मतलब यह है कि जुबान पे है दिल में नहीं, इसका मतलब तो यह हुआ कि ईमान के बाद तकवे की जिंदगी गुजारते हुए इस्लाम कोई आला तर मंजिल है। सब मिट कर देना अपना सब कुछ, ईमान तो एक कैफियत का नाम है, किसने देखी? बिजली नाम है एक कैफियत का, कानों से नजर आती है खुद नजर नहीं आती। ईमान नाम है एक कैफियत का, कामों से नजर आती है, कामों को कहते हैं इस्लाम, कैफियत को कहते हैं ईमान। बिजली जब आती है तो उसके काम की आगे नाम बदली हो जाता है, बिजली नाम नहीं रहता, उसका नाम होता है पंखा, टेप, ट्यूबलाइट, बल्ब, ठीक है, यहां नाम बदली हो गया, नमाज, रोजा, ज़कात, हज। जब बिजली है तो कोई कहता है कि पंखा चल रहा है, ये नहीं कहता बिजली चल रही है, हालांकि चल कौन रहा है भाई, बिजली चल रही है, बगैर बिजली के पंखा चल के दिखाए। लोग कहते हैं ट्यूब जल रही है, कोई नहीं कहता बिजली जल रही है, लोग कहते हैं टेप चल रही है, कोई नहीं कहता बिजली चल रही है। जब बिजली काम में कन्वर्ट हो जाती है तो चूंकि लोगों को काम नजर आता है बिजली का, लिहाजा उसका सबूत उसका काम है। बच्चे से भी कहे कि देखो बेटा लाइट है या नहीं, तो वो बल्ब की तरफ देखता है या ट्यूब की तरफ देखता है या पंखे की तरफ देखता है, वो ऐनक पहन के तो तारों में नहीं ढूंढता रेड वाली में और ब्लैक वाली में है कि नहीं। इसलिए उसने फरमाया कलेजे चीर कर ईमान देखने के लिए नहीं भेजा गया, जो भी उसके आर्टिकल्स हैं, जो भी उसकी डिमांड्स हैं, जो उन पे चल रहा है, मैं उसको मुसलमान तस्लीम करता हूं, मैं उसको मोमिन तस्लीम करता हूं। तो ईमान कैफियत का नाम है, इस्लाम उसके मजहर का नाम है, एक इब्तदा है दूसरा इंतहा है, एक राह है दूसरा मंजिल है। और इसलिए मैंने इसका तर्जमा किया था बात को आसान करने के लिए, क्योंकि लोग जो सामने बैठे होते हैं उनका अपना अपना कैलिबर और अपनी अपनी डिक्शनरी होती है। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी मेराज का वाकया बयान कर रहे थे, देहाती से बैठे गुजरात में जलसा हो रहा था, देहात था सामने, वो बात समझा रहे थे कि जब आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी चली तो टाइम एंड स्पेस पॉज पे लग गया, स्टैंड स्टिल हो गए। आपके टीवी में भी होता ना एक बटन,
आप उसको खुश कर देते हैं, आपकी मतलूबा तस्वीर खड़ी हो जाती है, पीछे मंजर बदली होते रहते हैं, आवाजें बदली होती रहती हैं, आपको पता चलता है कि वो मशहूरी जिसमें नंगापन था, लुच्चरपन था, वो खत्म हो गई है, तो आप उसको दोबारा पास से हटा देते हैं। उस जमाने में चूंकि ये चीजें मौजूद नहीं थी लोगों को समझाने के लिए, आप तो सब लोगों को पता है कि टेप के अंदर एक बटन वो भी होता है कि उसको दबा दे आप तो वो ऑन होते हुए भी चल नहीं सकती। अल्लाह पाक ने जब अपने नबी को बुलाया तो कायनात पूरी की पूरी को पॉज पर लगा दिया, वो ऑन होते हुए भी रुकी हुई थी। अब बात देहातियों की समझ में नहीं आ रही कि ये रुकना किस तरह होता है, क्यों जरूरी था और क्या हुआ था। तो आपने बड़ी सलीस मिसालें देने की कोशिश की, वो पंजाबी नहीं थे, सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी जो थे वो पंजाबी नहीं थे, अगरचे वो पंजाबी में तकरीरें भी करते थे लेकिन पंजाबी उनकी मादरी जुबान नहीं थी, सीखी थी उन्होंने अल्लाह का दीन पहुंचाने के लिए। पूछा मजमे से, वो बात समझ लगी है, कहने लगे शाह जी कोई समझ नहीं लगी। फिर उन्होंने और सलीस किया उसको, फिर कहा शाह साहब ने आप कोई समझ लगी है, कहने लगे शादी का ही ना। आपने फरमाया तेरे लौंग दा प्याल शकारा ते आलिया ने हल डक ले, कोई समझ लगी है। पूरा मजमा बोला शादी समझ लग गई। जिधर से मेरे नबी की सवारी गुजरी है कायनात का मुंह खुले का खुला रह गया, ये कौन जा रहा है। फरिश्तों ने काम छोड़ दिया, चांद ने अपना काम छोड़ दिया, सूरज ने अपना काम छोड़ दिया, कायनात पूरी ने अपने हल रोक लिए, ये कौन जा रहा है। बाज बातें वो होती हैं जिनको बड़ा सलीस करना पड़ता है ताकि ज्यादा से ज्यादा आदमी की समझ में लग जाए। मैंने इसका तर्जमा किया था, ईमान नाम है रब को मानने का और इस्लाम नाम है रब की मानने का, फर्क है दोनों में। देखो ईमान नाम है रब को मानने का और हम में से हर वो शख्स, बड़े दावे से मैं कह रहा हूं, क्यों कह रहा हूं, इसलिए कि हम उस कैफियत से गुजरे हैं। एक वक्त हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम रोजे भी महीने में कोई आखिरी एक वक्त हम सिर्फ आखिरी ताक रोजे रखा करते थे, फिर एक वक्त आया हमने जुमे जुमे के रखने शुरू कर दिए, फिर अल्लाह पाक ने हदायत दी हमें पूरे रखने शुरू कर दिए। एक वक्त हम घरों में पर्दे नहीं करते थे, लेकिन उन तमाम कैफियात को सामने रखें, दिल पे हाथ रख के बताएं कि क्या आपको अल्लाह के रब होने और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर कभी कोई शक पैदा हुआ था? नहीं है, इसका नाम ईमान। हम उस हालत में भी मोमिन, राई के दाने के बराबर शक नहीं था हुजूर की रिसालत पर, हमें नमाज नहीं पढ़ती। इस्लाम नाम है अल्लाह और रसूल की मानने का। 99% लोग अल्लाह और रसूल को मानते हैं, अल्लाह और रसूल की नहीं मानते। यह है ईमान और इस्लाम। इसलिए जब हम दुआ करते हैं तो कहते हैं अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिहि अलल इस्लाम। तो फिर सूरह हुजरात की रोशनी में तो यह साबित हो गया कि हम ये दुआ करेंगे या अल्लाह हमें मुनाफिक की जिंदगी अता फरमा, जब तक जिंदा रहे मुनाफिक रहे हम। वमन तवफ्फैतहु मिन्ना फतवफ्फहु अलल ईमान। चूंकि उस वक्त न नमाज का मौका है न रोजे का मौका है, उस वक्त को पासपोर्ट को बचाना है, ईमान को बचाना है, कहीं ईमान हाथ से न चला जाए। शैतान उस वक्त आपसे नमाज नहीं छुड़वा सकता, आप माजूर हैं। रोजा नहीं छुड़वा सकता, आप माजूर हैं। उस वक्त उसे भी पता है कि इसकी सबसे बड़ी मता इसका ईमान है, जो क्रेडिट कार्ड है उसी पे इसकी नमाजें हैं, उसी पे इसके रोजे हैं, उसी पे इसका हज है। वो उड़ा लो सब नल एंड वाइड हो। वमन तवफ्फैतहु मिन्ना फतवफ्फहु अलैहि। तो इसी तरह अंबिया के आप अंदाजा करें, यह बड़ी जरूरत है यह कहना कि मुसलमान का मतलब यह है कि वो शख्स वलम्मा यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम, अभी ईमान तुम्हारे दिलों में नहीं गया है उसके बावजूद तुम मुसलमान हो।
ये एक कबीले से कहा जा रहा है, एक वाकया है, ये अकीदा बयान नहीं हो रहा, इस्लाम की डेफिनेशन तय नहीं हो रही। यूसुफ अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, बड़ी बेहतरीन, जब बाप आ गया, भाई आ गए, सारे कहां से उठे थे, कहां से कहानी चली थी, भाइयों ने उठा के कुएं में फेंक दिया था, कहां से बिकते हुए कहां बादशाह बन गए, वो भाई आज सजदे में गिरे हुए हैं जिन्होंने कल कुएं में गिराया था। तो फरमाया रब्बे कद आतैतनी मिनल मुल्क वअल्लमतनी मिन तावील अहदीस फातिर अस्समावाति वल अर्ज अंत वलीय फिद दुनिया वल आखिरा तवफ्फनी मुस्लिमन तवफ्फनी मुस्लिमन वअल्हिकनी बिस्सालिहीन। तो मुस्लिम का मतलब अगर ये है कि उसके दिल में अभी नहीं गया तो ये क्या दुआ की जा रही है? एक आयत को पकड़ के हमें एक अकीदा बना लें। नबी फरमा रहे हैं वा अना अव्वलुल मुस्लिमीन, मैं पहला मुसलमान हूं। अगर मुस्लिम का मतलब मुनाफिक है तो उसका तर्जुमा क्या होगा? वा उमिरतु अन अकूना मिनल मुस्लिमीन, मैं हुक्म दिया गया हूं कि मैं मुसलमानों में से हूं। नबी फरमा रहे हैं मैं हुक्म दिया गया वह इन्नी मिनल मुस्लिमीन, और यकीनन मैं मुसलमानों में से। ये चंद आया जो बता रहे हैं कि नबी दुआ करते हैं कि हालत इस्लाम में उनकी जान जाए, तो पता चला कि वो जो हम तारीफ करते हैं उसकी एक वाक्य को पकड़कर वो दुरुस्त नहीं है। वो एक कौम का वाक्य और उसमें लफ्ज इस्लाम मुसलमान की हैसियत से नहीं, सरेंडर करने की हैसियत से आया है, सरे तस्लीम खम करना। जिस तरह सूरज के लिए आया, उसने सरे खम तस्लीम किया हुआ है, जो ड्यूटी लगी हुई है कर रहा है, इसका मतलब यह नहीं कि वो हमारी तरह नमाजें भी पढ़ता है, वो हमारी तरह रोजा भी रखता है, बैतुल्लाह के हज को भी आता है। इससे मुराद वो मुसलमान है, उनका मतलब यह था वलाकिन कुलू असलमना, कहो हमने हिम्मत हार दी है, हमने हथियार डाल दिए हैं, क्योंकि तुम हमारा मुकाबला नहीं कर सकते थे इसलिए तुम नहीं लड़े हो, हम परेशान करके नहीं लड़े थे, तुम्हारी पीछ नहीं थी हमसे लड़ने की। कहो हमने तुम्हारा ये इज्तमा देके, तुम्हारा ये ईमान देके, तुम्हारी ये जुर्रत देके हमारे पांव कांपना शुरू हो गए, हमने हथियार डाल दिए। मुसलमान नाम है उसका जो रब के सामने हथियार डाल दे। काम के मानों में इस्लाम को इस्तेमाल किया गया, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों बाप बेटा, फिर वही मंजर है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने खलील बनाया है, दोस्त बहुत सारे होते हैं, खलील को एक ही होता है। आप इस खिलत का अंदाजा करें कि हुजूर ने फरमाया अगर मैं मखलूक में से किसी को खलील बनाता तो अबू बकर को बनाता, लेकिन अल्लाह ही मेरा खलील है, और अल्लाह कह रहे इब्राहिम मेरा खलील है, वत्ताखदल्लाह इब्राहिम खलीला। खलील का लफ्ज निकला है दिल के अंदर जो खला है, उस खला तक जिसकी मोहब्बत सरायत कर जाए, अंदर तक चली जाए। खलील वो है जिससे अखलाक की जरूरत ना पड़े, पर्दे की जरूरत ना पड़े, आपकी टोपी उतरी हुई है तब भी आ जाए, आपकी कमीज उतरी हुई है तब भी आ जाए, आपकी बुनियान उतरी हुई है तब भी आ जाए। दूसरों के लिए तो थोड़ा सा टर्नओवर बनाना पड़ता है। अल्लाह पाक ने फरमाया हमने इब्राहिम से कोई पर्दा नहीं रखा, अपनी पूरी कायनात खोल के उनके सामने रख दी। वह कजाल का नूरी इब्राहिम मलकूत समावाद, दोनों बाप बेटा है,
कहा या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुका, कहा बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूं, मैंने तुम्हें ज़बह कर दिया है, नहीं ज़बहतो का नहीं है, अज़बहुका है, मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूं। फंजुर माज़ा था, बेटा तू भी जरा गौर कर इस पर, इस ख्वाब पर तू क्या ताबीर देता है इसे। काला या अबती, फरमाया अब्बा जी इफ़अल मा तुमर, कर गुजरिए जिसका आपको हुक्म दिया गया है, इफ़अल मा तरा नहीं, जो आपने देखा कर गुजरिए। ये वो चीज है जिसको इकबाल कहता है किसी का फैज़े नजर था या कि मकतब की करामत थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस्माइल पालने की मोहलत नहीं मिली, वो फलस्तीन में रहे, पाला हाजरा ने अलैहिस्सलाम। इब्राहिम को सिर्फ नजर डालने का मौका मिला, इसलिए वो कह रहा है कि किसी का फैज़े नजर है, बाप की नजर वो काम कर गई है, या के मकतब की करामत है, या जिस गोद में वो पला था या उस गोद ने तरबियत की थी। सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी, बाप के मुखालिफ या बाप का फरमानबरदार हमेशा मां बनाती है अपनी औलाद को, उसके सामने खड़ा मां करती है। औरत को आप तंग करते हैं ना, वो सबसे बड़ा उसका इंतकाम भी होती है कि तेरा खून तेरे सामने खड़ा कर देती है, मुझे तो मारते रहे हो ना, अब मारो इसको जरा पता चले। इसका बड़ा जबरदस्त इंतकाम होता है, स्लो एंड स्टेडी विंस द एज, देर से 18-20 साल के बाद वो बदला लेती है जब उसका बेटा बाप की जूतियां पहनना शुरू कर देता है, और बाप बेटा जूती पे लड़ते रहते हैं कौन सी पहन के गया था, क्यों पहन के गया था, वो वक्त होता है वो कहती है आप बता। मां, ये मां की तरबियत थी, ये नहीं कहा कि उसने हमें दिया क्या था, सहरा में छोड़ के चले गए थे, एक पोटली जवों की छोड़ के चले गए थे, मैंने तुम्हें पाला, आज आके जब पल गए हो गोश्त चढ़ गया तो ज़बह करने आ गए, नहीं, ये हाजरा की तरबियत, ये मकतब की करामत। कहा या बतफाल मा तुमर, अब्बा जी वो कर गुजरिए जिसका हुक्म दिया गया है, साता जी दुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरी, आप मुझे इंशाअल्लाह सबर करने वालों में से पाएंगे। बड़ी बात है, बड़ी बात है, जान जाने का अंदेशा है। इसीलिए फिर अल्लाह पाक ने इस्माइल को मुहम्मद जैसा बेटा दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उस कुर्बानी का नतीजा है। कुरान नक्शा खींचता है फलम्मा अस्लमा वलाकिन कुलु अस्लमना, लोगों ये मत कहो कि हम ईमान ले आए, ये कहो कि हम सूरह हुजरात वलम्मा यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम, इसका मतलब यह हो कि हालत इस्लाम में दिल ईमान के जो है वो दिल के अंदर नहीं होता, ये गलत डिफिनेशन है, ये सिर्फ एक वाकया है, ये इस्लाम की तारीफ मुतय्यन नहीं की जा रही है, इस्लाम की तारीफ पूरा कुरान करता है। फलम्मा अस्लमा, जब दोनों मुसलमान हो गए, यहां मुसलमान का लफ्ज अकीदे के तौर पर इस्तेमाल नहीं हो रहा, काम की बुनियाद पर हो रहा है। मैंने कहा था एक है आपका सरकारी नाम, एक आप किसी को उसकी किसी सिफ्त की वजह से कहते हैं, लोया खान, लोया खान का मतलब है द ग्रेट खान, हो सकता है वो बेचारा केबल के लिए खड्डा मार रहा है, और लोया से हो सकता है उसका कद 4.5 फुट हो, 6.9 फुट, ये उसका निक नैन, जरूरी नहीं कि वो सिफ्ट उसमें पाई जाए, जब उसका असली नाम होगा तो उसके अंदर सिफ्ट माध्यम है, लेकिन जब दूसरे मानों में आप किसी को इस्तेमाल करेंगे लोया जिरगा, वो काम की वजह से आप कह रहे हैं, सारे उसके अंदर कबीले आएंगे वो लोया जिरगा,
the great gathering of, the comprehensive gathering of. यहां दोनों को जो कहा गया दोनों ने दोनों मुसलमान हो गए फलम्मा अस्लमा तस्निये का सीगा है तो यहां से मुराद ये नहीं कि उन्होंने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्लमा का मतलब है जब दोनों ने सरेंडर कर दिया वो ज़बह करने पे तुल गया ये ज़बह होने पे तुल गया सिफ्ते इस्लाम टू सबमिट उसने बेटा सबमिट कर दिया इसने अपनी जान सबमिट फलम्मा अस्लमा व तल्लहु लिल जबीन और वो सब मिशन रिफ्लेक्ट हुई उस वाक्य की नजर में क्लिप क्लिप चलाइए तल्लहु लिल जबीन बेटे को मुंह के बल बिछा दिया छुरी नीचे रखी बेटे ने कहा अब्बा जी टांगे मेरी बांध तड़पते हुए कहीं आपको टांग न लग जाए मैं अल्लाह पाक को क्या जवाब दूं आंखों पे पट्टी बांध ली बात कहनी बड़ी आसान होती है जब खुद आदमी उस मौके पे फंसता है जब हम लोगों से लोग फतवा पूछते हैं तो हमने जो आलमगीरी में पढ़ा है वो बता देते हैं लेकिन जब हम खुद फंसते हैं तो फिर पता चलता है कि ये क्या मुसीबत गले पड़ ली इसके लिए तो कोई मखरज ढूंढना पड़े और हम अक्सर और बेशतर एक्सेप्शन बचा के रखते हैं अपने लिए मौलवी आपको मुसीबत में कोई नहीं नजर आएगा उन्हें एग्जिट सारे पता होते हैं लेकिन आम लोगों को बताते नहीं है और मना किया गया है इसलिए कि ज्यादातर लोग फिर एग्जिट इस्तेमाल करते रहेंगे अमल कोई नहीं करेगा तो आम तौर पे कानों कान बता दिया जाता है किसी को जुमों में ये एक्सेप्शन बयान नहीं की जाती जुमों के अंदर दुरूस के अंदर मवाइज के अंदर कानून बयान किया जाता है इसलिए अगर किसी को कोई मसला हो तो वो जाके मिले अब उनकी जिम्मेदारी है तो बताएं उसको कि इसका मखरज क्या है वो उसकी कैफियत को देखेंगे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक शख्स आया उसने कहा कि ऐ नबी के आमजादे नबी के चचा के बेटे क्या कातिल की तौबा कबूल होती आपने उसकी तरफ देखा और फरमाया कि मैं तुम्हारे सामने अल्लाह का कौल रखता हूं देख इसमें तेरे लिए कोई गुंजाइश निकलती है وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا देख इसमें कोई तेरे लिए गुंजाइश निकलती है जिसने मोमिन को कत्ल कर दिया जानते बूझते فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ उसकी जजा जहन्नम और ये कोई टूर नहीं है हफ्ते दो हफ्ते का प्रोमोशनल खालिदन फिया बात यहां भी खत्म नहीं हुई वगज़ब अल्लाह अलैह अल्लाह का गज़ब है उस बात यहां भी खत्म नहीं हुई वलानहू अल्लाह की लानत है ये बंदे की लानत नहीं है बंदे की लानत भी वो चीज होती है कि जमीन और आसमान उसको पनाह नहीं देते अगर अगला इस काबिल है लानत के तो उस पर पड़ जाती है वरना पलट के लानत करने वाले पर आती है और औरतों के जहन्नम में जाने की एक वजह यह भी है कि वो लानत बहुत करती है लानत पत्थर पर भी नहीं करनी चाहिए हो सकता है उस लानत का महल नहीं पता नहीं अल्लाह की कितनी तस्बीह करते हो वह इनमें सईद अल्लाह यसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहा जानवर पर भी लानत नहीं करनी चाहिए बंदे की और ये तो रब की लानत है वह लानहू यहां भी गुस्सा खत्म नहीं हो रहा वह अद लहू अदाबन अजीमा बंदा चला गया वापस जाहिर उसको गुंजाइश नजर नहीं है इतने अजाबों में कहां गुंजाइश है यहां तो यह भी नहीं फरमाया इल्ला मन ताबा वह असलाहा तो तौबा वाली कोई बात ही नहीं हुई बंदा चला गया तो जो साहब उनके पास बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि हजरत सवाए मुशरिक के
तौबा की गुंजाइश तो मौजूद है कि अल्लाह पाक उसकी तौबा कबूल कर ले और उसको बख्श दे। आपने फरमाया फतवा देना कोई खाला जी का घर नहीं है। वो बंदा अगर कत्ल करके मेरे पास आता तो शायद मैं उसे यही बताता जो तू बता रहा है कि सवाए मुशरिक के हर एक की तौबा कबूल होने का इम्कान मुमकिन है और अल्लाह पाक उसे बख्श दे इसका इम्कान मौजूद है। इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा। लेकिन इन्नी रआयतु फी ऐनिही शरारतल ग़ज़ब। अभी उसने कत्ल नहीं किया था, गजब उसकी आंखों में भड़क रहा था, उसने मुझसे फतवा पूछ के जाके अभी कत्ल करना था। देखिए इसको कहते मुफ्ती वलाओ कान फी ऐनिही शरारत नदम। अगर उसकी आंखों में नदामत का पानी होता, नदामत की चमक होती, नदामत के आंसू होते तो मैं वो फतवा देता जो तू मुझे बता रहा। अभी इस फतवे का वक्त नहीं आया था मेरे भाई। एक डॉक्टर के पास कोई बच्चा ले जाए इलाज के लिए और डॉक्टर ये कहे कि इसके लिए आप 4.5 गज कपड़ा ले लेना इसके कफन के लिए और कब्र इतनी खोदना और गुसल इस तरह देना, तो मेरे ख्याल में वो बच्चा तो बाद में मरेगा, वो डॉक्टर साहब का पहले वो 6 फुट का कहेगा सरकार आपके लिए 6 गज चाहिए। हालांकि वो होता ठीक है, फतवा वो भी है ना, बच्चे को इसी तरह दफनाना चाहिए, लेकिन वो तेरे पास इलाज के लिए आया है, कफन और कब्र का पूछने नहीं आया। हालांकि वो इंसान की मंजिल वो भी है। तो कहा कि उस बंदे ने अभी कत्ल किया नहीं था, उसकी आंखों में भट्टी दहक रही थी गजब की, उसने मुझसे गुंजाइश लेने की, अगर मैं कह देता कि तौबा कबूल हो जाएगी उसने अभी जाके बंदा मार देना था, तौबा कर लेंगे। तो इन मानों में वो काम फलमा असलमा असलम तो लिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं सरे तस्लीम खम करता हूं, सबमिट करता हूं, सरेंडर करता हूं, मेरी कोई लड़ाई नहीं है रब्बिल आलमीन के साथ, मैं उसके सारे कानून मानता हूं, मैं गर्मी वाले भी मानता हूं, मैं सर्दी वाले भी मानता हूं, मैं गरीबी वाले भी मानता हूं, मैं अमीरी वाले भी मानता हूं, मैं रात वाले भी मानता हूं, मैं दिन वाले भी मानता हूं, तवानो करन बिल मनशा वाल मकरा है, मुझे अच्छे लगे तो भी मानता हूं, ना अच्छे लगे तो भी मानता हूं, इसका नाम है सबमिट कर देना, सब मिशन और इस्लाम इसका नाम। यह है ईमान और इस्लाम की तफसीर। मोमिन वो है जो अल्लाह को मानता है। लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अर्ज किया क्योंकि हम खुद उस दौर से गुजरे हैं, मां के पेट से 11, 12, 15 सपारे हिफ्ज करके हम नहीं आए। जैसे कहते हैं फलां साहब मादरजाद वली से पैदा हुए तो 11 सपारे याद थे उनको, अम्मी चक्की पीसते हुए जो है वो कुरान पढ़ती रहती थी तो इनको याद हो गया था मां के पेट के अंदर। हम वो नहीं, हमारा हाल तो वो है कभी मैकदे से गुजरे, कभी हम हरम से गुजरे, तेरे दर पे पहुंचने तक बड़े पेचोखम से गुजरे। इस तौहीद को हमने बड़ी दलदलों में पाया है, बड़े रस्तों से गुजर कर आए। हमें मालूम है कि हम नमाजें नहीं पढ़ते थे, रोजे नहीं रखते थे, उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ना अल्लाह के वजूद ना उसकी हस्ती ना उसकी रबूबियत पे हमें कभी कोई शक हुआ था, ना कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पे कभी शक हुआ था। गाजी अलमदीन को नमाजी परहेजगार तहज्जुद गुजार बंदा नहीं था, रिक्शा चलाने वाला आम ड्राइवर था, कभी नमाज पढ़ता था, जुमे के जुमे पढ़ लेता था, कोई इतना बड़ा नमाजी नहीं था। ईमान ने क्या करवा लिया उसे? ईमान सबके अंदर है, मुस्लिम कोई कोई है, रब की कोई कोई मानता है, रब को सारे मानते। इसलिए शुरू होता है इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। हम दुआ मांगते हैं अल्लाहुम्मा फिर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। लोग कहते हैं ये दोनों कैटेगरीज कौन सी? एक वो है जो ईमान ले आए हैं, अल्लाह पाक तू उनके ईमान को कबूल फरमा और उन्हें इस्लाम पर चलने की तौफीक अता फरमा।
एक वो है जो ईमान के साथ साथ इस्लाम पर भी चल रहे हैं, यानी ये कि अल्लाह को भी मान रहे हैं, अल्लाह की भी मान रहे हैं। आदम दोनों के लिए दुआ करते हैं, उनका इस्लाम कबूल कर ले, जो अपने ईमान के इजहार के लिए वो नमाजें रोजे कर रहे हैं, अल्लाह पाक तू वो कबूल फरमा, उसमें जो कोताहियां रह गई हैं तू सरफे नजर कर ले उनसे, हमारी कमजोरियों को देख के, हमारी नेकियां भी वो नेकियां नहीं, खीवड़ा से जो नेमत निकलता है और बड़ी बड़े टुकड़ों की शक्ल में आता है, जानवरों के आगे गाय भैंस के आगे रखते हैं, वो ज्यादा सब्जा खा खा के सावन के महीने में तो उसकी तबीयत दिक हो जाती है, तो उसमें फिर नमक उसके आगे रखते हैं, वो नमक चाटते हैं। जैसे हमारे अत्तर वाले भाई जो हैं वो मुख्तलिफ किस्मों के अत्तर जब लगाते हैं तो फिर दो चार अत्तर लगाने के बाद सेंस जवाब दे जाता है इनमें कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, तो उन्होंने काफी पिसी हुई काफी वाली एक रखी होती है डब्बी, वो काफी संगाते हैं क्योंकि उसकी बड़ी शार्प किस्म की खुशबू होती है, वो सारा कुछ बेड़ा गर करके रखते थे, कहा जाता है अब नए सिरे से आप चेक करें कौन सा आपको चाहिए। तो इस सूरत में ईमान और इस्लाम, हम जो वो खीवड़े से निमक निकलता है उसके अंदर रेड रंग की मिट्टी लगी हुई होती है, क्रूड जो होता है रेत लगी हुई होती है, तो हमारे यहां उसको पहले तोड़ के थोड़ा सा फिर रंग लंगरी में रख के कूटा करते थे, हमारे बड़े बाद में जाके वे पिसा हुआ निमक हमारे गांव में आया है। तो यही आदत हमारी नमाजों की है, ये खीवड़े से निकला हुआ हमारे नमाज रोजे हमारा हाथ, ये खीवड़े से निकला हुआ निमक है, निमक कम और मिट्टी ज्यादा लगी हुई होती है, यही हाल हमारे हज का है, यही हाल हमारी नमाजों का है। पूरी नमाज के अंदर हम कितनी देर रब के सामने रहते हैं, हमें कयामत का क्यों इंतजार करें, हमारी नमाज लोग तो इंतजार करें कि कारी साहब की नमाज कैसी होगी, कयामत के दिन देखेंगे हम भी देखेंगे, कारी साहब को तो पता है नमाज कैसी है, अल्लाह पाक मेरी भी कबूल फरमाए, आप अजाब की भी कबूल फरमाए, वाकर दावा ना निशम मेरे लाल बुलाना नहीं, छुट्टी का प्रोग्राम मेरा कैंसिल हो गया, टू बी कंटिन्यू। कट लगी है
वो उनके घर पहुंच जाएगी, ये कैसे हो गया तुम्हारे चोर की तनख्वाह की इतनी फीस में से कैसे हो गया, वो कुरेद के ले आती है, अच्छा मुझसे चोरी चोरी अंदाजे हो रही है। कहा तुम्हारा नफ्स कहता है मत दो, इसने तुम्हारे ऊपर वार किया हुआ है, जब तुम्हें जरूरत थी उसने नहीं दिया है, आज वो गरीब हो गया है उसे जरूरत पड़ गई है। अल्लाह पाक कहता है इससे पहले कि तुम गरीब हो जाओ और तुम हाथ फैलाओ उसे दे दो, ताकि अल्लाह पाक तुम्हें देने वाला रखे लेने वाला ना बने। उसने तुम्हारी मदद नहीं की तो आज लेने वाला बन गया है, क्या तुम भी यही चाहते हो? यहां तो आजकल तो खुसूसन कहते हैं कि सुबह करो और शाम को भर लो, किसी जमाने में देर लगती थी, आजकल नहीं, आजकल तो सुबह करो शाम को पालो। सुबह स्टॉक एक्सचेंज चढ़ती है तो लाखपति होता है, शाम को लेके अजीज साहब चले जाते हैं तो वो फकारी बन जाते हैं। तो आखिर उदावाना हमारे साथियों की बच्ची की अल्लाह पाक जो है उनको जिसके हला रखा।